अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। तो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। पिछले व्लॉग में आपको मैंने दिखाया था, शेयर किया था कि हम एनजी वालों का कूलर लिया है जो कि बहुत अच्छा काम कर रहा है कूलिंग, बेस्ट कूलिंग के साथ ही साथ मैंने आपसे बताया था कि मैं ये रेफ्रिजरेटर भी ख़रीद रही हूँ और जब इसको अनबॉक्स करूँगी तो अपने व्यूवर्स को ज़रूर दिखाऊँगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये कलर हमने परचेज़ किया है जो कि बहुत खूबसूरत और मेरा फेवरेट है। कमेंट में बताइएगा आपको ये कैसा लगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। गर्मी बहुत ज़्यादा है, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा आप सब, और कमेंट करना ना भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।